आजकल एसी फटने, आग लगने की खबरें बहुत तेज होती जा रही हैं और लगातार इससे जुड़े नए नए मामले सामने आ रहे हैं। गर्मी के कारण एसी और कंप्रेसर हीट बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और इससे तेजी से आग लग रही है। तपता हुआ गर्म मौसम तो एसी के लिए खतरा बन ही रहा है, साथ ही हमारी कुछ गलतियों की वजह से भी एसी में आग लगने का खतरा बढ़ रहा है। इसलिए एसी को लेकर ये कहा जाता है कि इसे 600 घंटे चलाने के बाद इसकी सर्विसिंग होना जरूरी है। आप एक दिन में कितने घंटे एसी चलाते हैं, उस हिसाब से कैलकुलेट करके ये देख लें कि आपके एसी को सर्विस की जरूरत कितने दिन के बाद हो सकती है, वरना आप भी कुछ ऐसे हादसे का शिकार हो सकते हैं।